जब आप अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो आपको लग सकता है कि यह आपकी हड्डियां हैं जो आवाज कर रही हैं, लेकिन यह सच नहीं है। देखिए, हमारे जोड़ों में एक लुब्रिकेंट होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जिसमें घुले हुए गैस होते हैं, और जब आप अपनी उंगलियां खींचते या मोड़ते हैं तो आप जोड़ों को अलग करते हैं, जिससे नकारात्मक दबाव उत्पन्न होता है। यह दाब तेजी से छोटे गैस के बुलबुले बनाता है जो अंततः फट जाते हैं, जिससे पॉपिंग की आवाज होती है। एक बार जब आप एक जोड़ के छटकाते हैं तो बुलबुले फिर से बनने में लगभग 20 मिनट लगते हैं। इसी कारण आप तुरंत वही नकल नहीं छटक सकते।